मैं मोहसिन अहमद, सदर जन जागरण समिति, गिराक म्यूनसिपल कॉरपोरेशन, नल कनेक्शन। औरंगाबाद शहर के अंदर जो है पानी 8 दिन में एक बार आता है, साल में 36 बार से 40 बार ही आता है और वो हिसाब से हमारे जो है टैक्स लेना चाहिए, मगर पूरा साल भर का टैक्स ले रहे हैं और पानी भी नहीं दे रहे हमको जैसा देना, और इतना गंदा और ख़राब पानी आता है 15 से 20 मिनट। इसके खिलाफ हम आज म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर से मिलने जा रहे हैं ठीक 12 बजे, और हमारी मांग है कि शहर औरंगाबाद के अंदर जितना पानी आएगा जितने दिन उतने दिन का ही टैक्स लिया जाएगा, क्योंकि पानी का टैक्स औरंगाबाद में सबसे ज़्यादा है महाराष्ट्र म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की जितनी भी है उसमें। इसलिए हम सब लोग जो है म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर से मिल के डेलीगेशन देंगे और उनसे ये अपील करेंगे कि ये ज़बरदस्ती का हमको टैक्स जो लागू किया जा रहा है म्यूनसिपल नल टैक्स, वो बर्खास्त किया जाए और जितना पानी दे रहे हैं उतना टैक्स लीजिए। और 8 दिन का जो वक्फा सेहत के लिए पानी स्टॉक करने के लिए बहुत ख़राब है, लिहाजा पानी हमारे को जो है हफ्ते में जो है तो जो 1 दिन के बजाय 4 दिन में एक बार पानी दिया जाए। इसके लिए हम आज म्यूनसिपल कॉरपोरेशन में जन जागरण समिति की तरफ से और औरंगाबाद के जितने नल टैक्स के जो है कंज्यूमर हैं उनके तरफ से आज म्यूनसिपल एडमिनिस्ट्रेटर को आज हम डेलीगेशन देने वाले हैं। आज पीर के दिन की बात है ये, और 17 तारीख है, और आज 17 तारीख के दिन दोपहर में ठीक 12 बजे आप लोग भी वहाँ पर जो है शरीक रहें और अपनी बात उनके सामने रखें।